अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं जहाँ पहचान की मजलूम की आवाज़ के अंदर जैसे कि आप समझ को पता है कि 5 सितंबर 4 और 6 के दरमियान और जो सैलाबी रेला है वो पहुंचेगा। तो आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इधर सिंध के किनारे एड पंजनत से आगे सिंध तक जहाँ जहाँ आबादी है उनसे गुजारिश है कि बिल्कुल एहतियात करें, एहतियात से रहे और इंतजामिया के साथ ताउन करें, क्योंकि आपकी एक छोटी सी गलती बहुत लगती है। तो आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि बिल्कुल अलर्ट रहे और इंशाल्लाह 5 मिनट में जैसे पानी पहुंचेगा तो इंशाल्लाह हम दोबारा भी आप लोगों के साथ टच रहेंगे और आप लोगों को अपडेट करते रहेंगे। फिलहाल अपनी तैयारी ज़रूर रखिए। शुक्रिया।